क्या आपको खांसी के साथ बलगम भी आता है? सीने में जकड़न रहती है या सांस लेते समय घरघराहट और भारीपन महसूस होता है? तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रिलिंगटस एलएस सिरप के बारे में, जो कॉफ, चेस्ट कंजेशन और म्यूकस वाली खांसी में इस्तेमाल होने वाली एक कॉमन मेडिसिन है। वीडियो में जानेंगे इसके यूजेस, कैसे काम करता है, साइड इफेक्ट्स और ज़रूरी सावधानियां। सबसे पहले जान लेते हैं इस सिरप में क्या होता है। इसमें लीवोसाल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गुआइफेनेसिन मौजूद होते हैं। लीवोसाल्बुटामॉल सांस की नलियों को खोलने में मदद करता है, जिससे ब्रीदिंग आसान हो सकती है। एम्ब्रोक्सोल गाढ़े बलगम को पतला करता है ताकि म्यूकस आसानी से बाहर निकल सके, और गुआइफेनेसिन छाती में जमा कफ को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है। अब जानते हैं ये सिरप किन समस्याओं में दिया जाता है। बलगम वाली खांसी यानी वेट कॉफ, सीने में जकड़न, सांस लेने में घरघराहट, ब्रोंकाइटिस और म्यूकस कंजेशन। अब बात करते हैं इसे लेने के तरीके की। इस सिरप को हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें। बॉटल को इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह शेक करें और सही मात्रा के लिए मेजरिंग कप का इस्तेमाल करें। अब जानते हैं इसके पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट्स। कुछ लोगों को हाथ कांपना, घबराहट, चक्कर, मुंह सूखना या पेट खराब महसूस हो सकता है। अगर सिरप लेने के बाद सांस ज़्यादा फूलने लगे, एलर्जी हो या चेस्ट पेन महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। ज़रूरी सावधानी: अगर आपको हार्ट प्रॉब्लम, हाई बीपी, डायबिटीज़ या थायराइड की बीमारी है तो ये मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर को ज़रूर बताएं। छोटे बच्चों और प्रेग्नेंट वुमेन को ये सिरप बिना डॉक्टर की सलाह के ना दें। अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही आसान मेडिकल जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।